हेलो दोस्तों, आ गया एक नया वीडियो। ये टीवीएस स्टार सिटी है। इसमें इंजन में किस चीज़ की आवाज़ आ रही है ये बताना है आपको। कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए आवाज़ सुनिए दोस्तों। ये मैग्नेट साइड का पल्ला है, ये देखिए। और इस साइड का आवाज़ सुनिए। एक साइड की आवाज़ है, ये सुनिए दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और कमेंट में बताइए किस पार्ट से क्या आवाज़ है। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों।